एक इस भजन के अंदर एक कवि ने बहुत अच्छी लाइन लिखी है कि भोले बाबा जब तुमने मौका दे, जब तुम मेरी सरकार ने न्यू बनाता रहे तो खाए जो खाऊ पीऊ मंत्री है उन जोटा से कुटूंगा। ये सच्चाई है। एक बताता हूं तुम्हें, आते तो अखाड़ा का अपने बेरा ही कोनी था। यह सारी इस गुलाब के फूल की मेहरबानी है। ज्यादा मैं बड़ाई कुछ करना नहीं चाहूंगा, कभी नहीं सोचो मैं कोई प्रचार करे ना। आप खुद पढ़े लिखे हो, आप खुद परमात्मा के दास से, आप दिमाग से विकसित हो चुके हो, ये नादान नहीं हो। सच्चाई है जो हो उसमें पकड़ो, करो सच्चे दरबार की, अरविंद शर्मा जी महाराज की।